हेलो दोस्तों, आज जो हम वीडियो लेके आए हैं वो होम थिएटर के ऊपर में है। इसमें प्रॉब्लम है कि इसका आवाज़ फट रहा है और दोनों स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा। सब वूफर बज रहा है लेकिन आवाज़ फट के आ रहा है इसमें। चलिए इसको चेक करते हैं। मोबाइल ऑन, मोबाइल ऑन कर दिए। ये देखिए यहाँ चल रहा है, इसमें आवाज़ आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा है। ये फुल है, स्पीकर भी लगी हुई है, आप देख सकते हैं। वायर जोड़ा हुआ है और ये लगा हुआ है। स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रहा और ये आवाज़ भी फट रहा है। तो चलिए इसको खोलते हैं और देखते हैं इसमें दिक्कत क्या है। तो देखिए दोस्तों, इसका जो एक मॉसफेट है वो फट गया है। हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं। ये देखिए, ये फट गया है और इसका नंबर है D2030। दूसरे का देख लेते हैं, D2030A। तो चलिए इसको चेंज करके फिर देखते हैं। इसका बीमारी यही है। नंबर दे, ये देखिए ये नंबर है मॉसफेट का। जूम करके दिख रहा होगा आपको। चलिए इसको लगाते हैं। तो ये मॉसफेट हमने लगा लिया है। अब इसको इसी तरह से चेक करते हैं। तो ये मॉसफेट हम लगा लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब इसको हम चेक करते हैं। लाइन दे दिए।